इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हम अपने व्हाट्सएप में रिकॉर्डिंग को सुनते हैं तो रिकॉर्डिंग ऐसा बज नहीं पाती, चालू नहीं हो पाती या फिर इस तरीके से स्टार्ट नहीं हो पाती, वो खाली सी महसूस होती हैं, आवाज़ नहीं आ पाती। तो हमें यहाँ पर करना क्या चाहिए, कुछ स्टेप्स मैं आपको बताने वाला हूँ, जिन स्टेप्स को अगर आप फॉलो करते हैं तो आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। देखिए, सबसे पहले आप चेक करिए कि आपके जो यहाँ पर सेंसर हैं, तो यहाँ पर सेंसर पर कोई कार्बन वगैरह तो नहीं लग रहा, उसे साफ़ कर लीजिए अच्छी तरीके से, क्योंकि आपके फ्रंट में सेंसर होता है और ये जो रिकॉर्डिंग काम करती है, एक तो साउंड से काम करती है और एक सेंसर से काम करती है। कैसे, मैं आपको बताता हूँ। जैसे आप इसे यहाँ पर क्लिक करके सुनते हैं तो ये साउंड से आएगी, लेकिन जैसे आप इसमें करीब जाएंगे तो ये जो है ये सेंसर से कॉलिंग टाइप की बन जाएगी। अब ये इशू है या फीचर है ये मुझे नहीं पता, मुझे तो इशू ही लगता है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना चाहिए, सेंसर आपके मोबाइल का ठीक होना चाहिए अगर आप रिकॉर्डिंग सुनते हुए हों। ठीक है, ये चीज़ ज़रूरी है, ये चीज़ आप कर लीजिएगा। उसके बाद आप चेक करिएगा अपने प्ले स्टोर में जाकर कि व्हाट्सएप में अपडेट आ रहा है या नहीं। ठीक है, ये भी ज़रूरी है कि आपको यहाँ पर व्हाट्सएप में अपडेट रखना है, ज़रूरी। ठीक है, और उसके बाद आप क्रोम में जाइए एक दफ़े और यहाँ से हम एक नया पेज खोल लेंगे और यहाँ पर सर्च कर दीजिए डाउन डिटेक्टर। ठीक है, डाउन डिटेक्टर को सर्च करेंगे, यहाँ पर साइट खुलेगी, इसको खोल लीजिए और खोलने के बाद यहाँ पर व्हाट्सएप को फाइंड कर लीजिए, क्योंकि कभी कभी ऐसा भी होता है कि इसका सर्वर डाउन रहता है, तो वो चेक कर लीजिएगा, क्योंकि सर्वर डाउन रहेगा तो ये छोटी छोटी सी इशू आने कंपलसरी। यहाँ पर कनेक्टिविटी आप देख लीजिएगा कितनी डाउन है कितनी ऊपर। अगर ये ज़्यादा ऊपर जाती है तो समझ जाइएगा कोई ना कोई इशू चल रहा है आपके व्हाट्सएप के अंदर। और सबसे बेस्ट तरीका ये भी है कि आप अपने फाइल मैनेजर में जाइए और यहाँ पर फाइल को खोलिए, यहाँ पर व्हाट्सएप का आपको फोल्डर दिखाई देगा, उसमें खुद जाकर उसे खोलकर जो है आप यहाँ पर सुने तो बेहतर रहता है। आप सर्च भी करेंगे ना व्हाट्सएप तो इजीली आपको व्हाट्सएप का फोल्डर आ जाएगा। रिकॉर्डिंग में हमेशा यहाँ पर ये मिल जाती है। जब आप इसे खोलेंगे तो यहाँ पर वॉइस नोट्स आपको दिख जाएंगे, तो यहाँ से आप इजीली सुन सकते हैं, यहाँ पर सेंसर की कोई इशू नहीं आएगा। ठीक है, और सबसे लास्ट में आप चेक करिए कि कभी सच में ही खाली तो नहीं है आपकी जो रिकॉर्डिंग आ रही है। ऐसा भी होता है कि आप पागल ऐसे ही बनने हो और कोई बंदा आपको खाली ही भेजे जा रहा हो, तो ये भी चीज़ चेक कर लीजिएगा। तो बस इन चीज़ों पर आपको ध्यान रखना है, फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर वीडियो यहाँ पर अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।